छींक सिर्फ अच्छो नहीं होती, बॉडी के अंदर एक इमरजेंसी मिशन स्टार्ट हो जाती है। हे एवरीवन, वेलकम टू रेडिया कॉर्नर। जब डस्ट, पोलन या कोई भी टाइनी पार्टिकल नोज के अंदर इरिटेशन क्रिएट करती है, तब तुम्हारा ब्रेन इंस्टेंटली अलर्ट मोड में चला जाता है। फिर एक सिग्नल बॉडी में ट्रैवल करता है और चेस्ट मसल्स, लंग्स और थ्रोट एक साथ एक्शन में आ जाते हैं। बॉडी पहले डीप ब्रीथ लेती है, प्रेशर बिल्डअप करती है और फिर एक पावरफुल बर्स्ट के साथ हवा को बाहर करती है ताकि अनवांटेड पार्टिकल्स बाहर निकल जाए। मतलब तुम्हारी छींक रैंडम नहीं है, तुम्हारी बॉडी एक सुपरफास्ट सिक्योरिटी की तरह काम कर रही होती है। और ऐसे ही हिडन साइंस सीक्रेट्स के लिए फॉलो कीजिए रेडिया कॉर्नर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।